जय हिंद फ्रेंड्स। पटना हाई कोर्ट कंप्यूटर ऑपरेटर कम टाइपिस्ट एग्ज़ाम डेट आ गया है, साथ साथ एडमिट कार्ड भी जारी कर दिया गया है। आप ऑफिशियल वेबसाइट पटना हाई कोर्ट से डाउनलोड कर सकते हैं लॉगिन आईडी पासवर्ड डाल के। ये नोटिस 14 जुलाई को ही अपलोड कर दिया गया था, बट मैं कुछ डिले हो गया हूँ, इसके लिए सॉरी। ये मेरा सेकंड वीडियो है यूट्यूब पे। अगर वीडियो में आपको कुछ ऐसा लगे कि इसे और सुधार किया जा सकता है तो कृपया कमेंट करें। अच्छा लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर दें कि अपडेट आपको मिलता रहे। ये एग्ज़ाम डेट हाई कोर्ट द्वारा जो नोटिस दिया गया है, इसमें 22/7/2026 का एग्ज़ाम डेट दिया गया है। वेडनेसडे है, 2 शिफ्ट में एग्ज़ाम होगा। फर्स्ट शिफ्ट में जनरली इसमें एक्सक्लूसिव लिखा गया नहीं है, बट फर्स्ट शिफ्ट में आपको रिटन टेस्ट का फर्स्ट पार्ट होगा, जिसमें कि इंग्लिश, हिंदी, मैथ, रीजनिंग ये सब रहेगा। और सेकेंड पार्ट में टाइपिंग टेस्ट, इंग्लिश टाइपिंग और हिंदी टाइपिंग। एग्ज़ाम सेंटर सिर्फ पटना मुजफ्फरपुर दिया गया है। ऑब्वियस सा है कि इसमें ज़्यादा लड़के हैं नहीं, इसलिए 2 ही सेंटर दिया गया है एग्ज़ाम सेंटर। मैं आपको टाइपिंग के बारे में विशेष रूप से बता दे रहा हूँ, क्योंकि टाइपिंग स्पीड मैंने भी हिंदी और इंग्लिश में बहुत अच्छा स्पीड है मेरा, मतलब 50 से ऊपर ही है, हिंदी और इंग्लिश दोनों में। तो मैं बेसिक ये बता देना चाह रहा हूँ नोटिस के माध्यम से। पहले आपको नोटिस दिखा दे रहा हूँ, एग्ज़ाम नोटिस। ये एग्ज़ाम नोटिस दिया गया था 10/4/2026 को हाई कोर्ट की वेबसाइट पे, जिसमें आपको सबसे पहले मैं ले चलता हूँ कि मेरिट लिस्ट पे कि टाइपिंग क्वालिफाई होगा या मेरिट बनेगा। बहुत सारे बच्चों के मन में अभी भी कन्फ्यूजन होगा कि टाइपिंग टेस्ट जो है क्वालिफाई होगा, जिसने एडवर्टीजमेंट को अच्छे से नहीं पढ़ा है। तो मैं आपको लिए चलता हूँ एग्ज़ाम नोटिस के पेज नंबर 14 में। यहाँ आप देख सकते हैं सिलेबस एंड, ये दिया हुआ है सिलेबस एंड स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन। इसमें एक्सक्लूसिव मेंशन किया गया है कि आपका जो रिटन टेस्ट होगा, रिटन टेस्ट इसमें पार्ट 1, पार्ट ए, पार्ट बी और पार्ट सी, 3 पार्ट दिया गया है। पार्ट ए इंग्लिश लैंग्वेज एंड ग्रामर, पार्ट बी में हिंदी, पार्ट बी में सॉरी इंग्लिश कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट, और पार्ट सी हिंदी कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट। पार्ट ए का ये सब पार्ट है, इंग्लिश लैंग्वेज, हिंदी लैंग्वेज, कंप्यूटर अवेयरनेस और रीजनिंग एंड मैथ। ये आपका एग्ज़ाम का सिलेबस हो गया, जो सब्जेक्ट वाइज है। और टाइपिंग जो है वो 2 पार्ट में होगा, पार्ट बी और पार्ट सी। एक ही डेट में आपका ये तीनों होने वाला है, एक शिफ्ट में आपका यहाँ से आ जाएगा। फर्स्ट शिफ्ट जो दिया गया है ये इसमें ये सब आ जाएगा पार्ट ए का, और सेकंड शिफ्ट जो होगा उसमें आपका ये टाइपिंग होगा। आप इसको इसमें मैं आपको ये चीज़ दिखा दे रहा हूँ एक्सक्लूसिव कि क्वालिफाइंग इसमें क्लियर लिखा हुआ है कि मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स। स्पेशली मैं टाइपिंग के बारे में बता रहा हूँ कि ये 90 मार्क्स दिया हुआ है और ये 85 मार्क्स दिया हुआ है। हिंदी में 85 और इंग्लिश में 90 आउट ऑफ 100, और 10-10 मिनट का आपका दोनों टाइपिंग होगा। आपको मैं ये बता दे रहा हूँ कि ये मेरिट बनेगा या क्वालिफाइंग होगा सिर्फ। तो ये भी मैं आपको पेज नंबर दिया हुआ है एडवर्टीजमेंट के, पेज नंबर 16 में। पेज नंबर 16 पे लिए चलता हूँ आपको। पेज नंबर 16 में आप इस लाइन को देख सकते हैं कि द फाइनल मेरिट लिस्ट shall be prepared by taking into account the total marks shall be, ये मैंडेटरी है। फाइनल मेरिट लिस्ट यानी कि आपका जो ज्वाइन आप करेंगे तो उसमें आपको मेरिट में आने के लिए क्या क्या चाहिए। तो रिटन टेस्ट पार्ट ए, पार्ट बी और पार्ट सी, ऊपर मैंने जो बताया वहाँ पे दिया हुआ था आपका, ये हो गया हिंदी, इंग्लिश, कंप्यूटर और मैथ, रीजनिंग। और पार्ट बी और पार्ट सी, पार्ट बी और पार्ट, यही आपका टाइपिंग है। इसका मतलब कि आपको टाइपिंग में भी अच्छा स्कोर करना पड़ेगा कि आप मिनिमम ईरो करें, मिनिमम एरर करें। 100% अगर एक्यूरेसी है तो आपको 100 मार्क्स मिलेंगे। एक्यूरेसी पर ही ये डिसाइड होगा कि आपको कितने मार्क्स मिलेंगे। और इंटरव्यू उसके बाद, मतलब एग्ज़ाम के बाद आपका 10 नंबर का इंटरव्यू होगा। ये तीनों लेके प्लस पार्ट ए, बी और सी, और प्लस में
इंटरव्यू, ये सब 10 नंबर का इंटरव्यू है, लेकिन उससे भी बहुत सारा फ़र्क पड़ जाता है। किसी को 10 में से 8 9 ये इतना मार्क्स तक आ जाता है, तो आप मेरिट में से पिछड़ सकते हैं। तो फिलहाल आप इस पर ध्यान दें कि टाइपिंग विशेष के इसमें कोशिश करें कि एरर ना हो। 100% एक्यूरेसी से हिंदी और इंग्लिश दोनों का टाइपिंग दें। स्पीड बहुत ज़्यादा नहीं है, जिन्होंने भी रेगुलर प्रैक्टिस किया है तो 45-50 के आसपास वो ला सकते हैं, लेकिन जो नए कैंडिडेट हैं जिन्होंने टाइपिंग अभी अभी शुरू किया है उनके लिए थोड़ा स्ट्रगल ज़्यादा हो सकता है। फिर भी वो कोशिश करें कि एरर ना मारे। अगर टाइपिंग में 100% एक्यूरेसी करते हैं तो चांस आपका रहता है कि अगर एरर नहीं है और स्पीड अगर आसपास है जितना क्राइटेरिया दिया गया है, तो हो सकता है कि आपका कम बचा होने पर आपको भी इंटरव्यू के लिए कॉल आ जाए। तो फ्रेंड्स, आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि ये वीडियो कैसा लगा। स्पेशली मेरा ये दूसरा वीडियो है स्टडी रिलेटेड। इससे पहले मैंने एक बीपीएससी वाला डाला था। आज ये मेरा सेकंड वीडियो है, तो इसमें बहुत सारा कमी होगा जो मैंने अच्छे से नहीं किया होगा, अच्छे से कवर नहीं किया होगा। तो आप कमेंट में बताएं कि इसमें हम और क्या सुधार कर सकते हैं, और मोटिवेट करें। मैं आपके लिए रेगुलर अपडेट लाता रहूँगा। एग्ज़ाम रिलेटेड जो भी जनरल कंपटीशन का आते रहता है। तो मेरा ये वीडियो देखने के लिए सब फ्रेंड्स, व्यूअर्स, ऑडियंस सभी लोगों का बहुत बहुत थैंक्स, बहुत बहुत थैंक्स।